बताइए आप कहाँ से हो, कैसे? भोपाल प्रॉपर हूँ, एडवोकेट अनिल रजक, एज 42, पोस्ट सुभाष नगर, भोपाल में रहता हूँ। तो स्टॉक के आने के पहले आपने कहाँ कहाँ ट्रीटमेंट कराया था? आने से पहले चरक हॉस्पिटल में सनी मालिक को दिखाया, हाँ पंडित खुशलाल में एडमिट रहा था, हाँ। कोई आराम नहीं लगा। कितना % आराम लगा उसमें ट्रीटमेंट मेडिसिन से? मेडिसिन से तो बिल्कुल भी नहीं लगी, बिल्कुल भी नहीं। नहीं बिल्कुल। आपने मैं बताया था कि एक फिजियो के पास भी गया था, एक किया गया था पंडित खुशलाल में, हाँ एक दिन रिलीफ मिला था। हाँ। आप बताए थे कि इधर एक और इधर पे गए थे सुभाष नगर फाटक पर ही, हाँ वो एक्यूपंचर और एक्यूप्रेशर का वो हमने किया था, हाँ। उससे क्या कैसा था? उसका भी जमा नहीं, आराम ही नहीं लगा था। और जो मैं कर रहा हूँ उसमें कितना % उसमें तो बहुत अच्छा आराम लगा।